हेलो नाजरीन। आज मैं आपको जो सबसे बेहतर कोई होम रेमेडी नहीं बताऊंगी। आज मैं आपको एक बेहतरीन होम्यो रेमेडी बताऊंगी, यानी कि होम्यो दवाई। और वो होम्यो दवाई भी एक ऐसी बीमारी के लिए है कि आप यकीन करें कि इस बीमारी की वजह से लोगों की ज़िंदगी अजीर्ण होकर रह गई है। और जिस किसी को यह बीमारी या प्रॉब्लम है, वो इतना लोगों से घबराते हैं, उनके साथ सोने से शर्माते हैं। और बड़ी बात यह है कि लोगों की शादियां टूट जाती हैं इस प्रॉब्लम की वजह से। प्रॉब्लम बहुत छोटी है लेकिन लोगों को डिस्टर्ब बहुत ज़्यादा करती है। आप पूछेंगे कि ऐसी कौन सी बात है, तो वो है खराटे, जिसको हम बोलते हैं स्नोरिंग। तो ये मैं आपको आज ऐसी दवाई बता रही हूँ कि आप यकीन करें कि लोगों की सालों की आदत खराटे लेने की वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी और आप लोगों की घरों में ज़िंदगी आसान हो जाएगी उन लोगों को जिनके साथ ये प्रॉब्लम है। तो आपको करना क्या है? सबसे पहले एक होम्यो रेमेडी है जिसका नाम है नक्स वोमिका। नक्स वोमिका 200, ये आप बाज़ार से ले लीजिए। और इसकी एक खुराक दोपहर खाना खाने के बाद एक खुराक यानी वंस अ डे आपने हर रोज़ एक खुराक लेनी है। और ये आपने तकरीबन 15 दिन इस्तेमाल करनी है। आप यकीन करें कि वैसे तो 2 खुराकों के बाद ही आपको एक अचानक चेंज महसूस होगा, लेकिन 15 से 20 दिनों के बाद ये बीमारी जो आपकी सालों की आदत थी वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो ये मुझे बताएं कि आज मैंने आपको एक मोज़ाती और जादुई दवाई बताई है, क्योंकि खराटे जो लोग लेते हैं, मैं जानती हूँ कि वो लोग कितने परेशान होते हैं और वो बेचारे कितनी दुआएं मांगते हैं कि हम क्या कुछ ऐसा करें कि हमारी ये आदत छूट जाए। लेकिन ये आदत नहीं, ये एक मजबूरी होती है जिसकी बहुत सी रीज़न्स हैं, लेकिन हम उन रीज़न्स में नहीं पढ़ते। मैंने आपको डायरेक्ट इलाज बता दिया है। नक्स वोमिका 200, इसकी एक खुराक रोज़ाना वो बंदा ले या आप उस पेशेंट को दें और फिर आप देखिएगा पूरे 15 दिनों के बाद वो इस मुसीबत से हमेशा के लिए छुटकारा हासिल कर लेगा। तो है ना जादुई दवा। उम्मीद है कि आपको पसंद आई होगी।